आपके लिए बहुत ही अर्जेंट एंड इंपॉर्टेंट अपडेट है। इंडिया पाकिस्तान के बीच में वॉर टेंशन लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है, इसलिए आप अपने मोबाइल फोन में ये इमरजेंसी अलर्ट जरूर ऑन कर लेना, ताकि सरकार अगर आप तक कोई भी इमरजेंसी अलर्ट पहुंचाना चाहे तो वो आपको टाइमली मिल सके। जिसके लिए अगर आप एक आईफोन यूजर है तो आपको अपने सेटिंग्स में जाकर नोटिफिकेशंस में जाना है और सबसे नीचे जाकर आपको एक टेस्ट अलर्ट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसको आप जरूर ऑन कर लेना। अब अगर आपको गवर्नमेंट कोई भी इमरजेंसी अलर्ट या मैसेज पहुंचाना चाहती है तो वो आपको टाइमली जरूर मिल जाएगा। और अगर आप एंड्रॉइड यूज करते हो तो आपको सेटिंग्स में जाकर सेफ्टी एंड इमरजेंसी के ऑप्शंस पर जाना है और वहां पर आपको वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट्स में जाकर सारे ऑप्शंस को ऑन कर लेना है। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों एंड फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देना।